चलिए जानते हैं कि इन वाइल्ड कैट्स की आवाज और दहाड़ कैसी होती है। सबसे पहले चीता, जिनकी आवाज बिल्कुल किसी चिड़िया के जैसी होती है और इनकी दहाड़ कुछ ऐसी। इसके बाद है लेपर्ड और इनकी आवाज कुछ ऐसी होती है और वही दहाड़ कुछ ऐसी। इसके बाद है जगुआर, जिनकी नॉर्मल साउंड कुछ ऐसी होती है लेकिन वही इनकी दहाड़ कुछ ऐसी। इसके बाद है माउंटेन लायन, जिन्हें प्यूमा भी कहा जाता है और इनकी आवाज कुछ ऐसी होती है लेकिन वही दहाड़। इसके बाद है टाइगर, जिनका नॉर्मल साउंड कुछ ऐसा होता है और वहीं इनका दहाड़ कुछ ऐसा। एंड लास्ट में है लायन, जिसका साउंड कुछ ऐसा होता है।